Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear students. As you know, our topic is a beautiful poem by George Cooper, and the poem is The Beautiful Spring. In yesterday's video, we have read the two stanzas of this poem, where we learned that each element in this poem tries to show its own significance in it. So, dear students, in today's lecture, we will read the remaining stanzas of this poem. And in today's video, we have started from the stanza number 3rd. So, dear students, let's start now. I came betimers, sang this south wind, I. After me, love, spake the deep below sky. Who is it cares? Chimed the crickets gay. Now you are here, let's hope you will stay. Whispered the sun, look, the winter is past. What does it matter who is first or last? Sky, brooks and flowers and birds that sing all help to make up the beautiful spring. So, dear students, in stanza number 3rd, I came betimes, sang this south wind, I came betimes. Betimes means early or before time. So, in the third stanza, the south wind appeared. South wind is a wind that originates in the south, as the name suggests, south wind. So, a south wind that originates in the south and blows in a northward direction. The south wind says that it was before time, means before everyone arrived. यानी कि जो पहले यहाँ पे जो थर्ड स्टेंजा है, इसके पहले लाइन में साउथ विंड यहाँ पे अपियर होके बोल रहा है कि मैं यहाँ पे टाइम से पहले ही मौजूद हूँ, मैं यहाँ टाइम से पहले ही आ चुका हूँ. बी टाइम्स मीन्स बिफोर टाइम, अर्ली, यानी कि मुझसे पहले यहाँ पे कोई नहीं था. मैं यहाँ पे इस स्प्रिंग में टाइम से पहले ही पहुँच चुका हूँ, लिहाजा इस स्प्रिंग को सबसे पहले मैंने ही देखा है. साउथ विंड जो होता है ये वो हवा होती है जो साउथ से आती है और नॉर्थ की तरफ ब्लो करती है. ठीक है. आफ्टर मी लव स्पेक द डीप बिलो स्काई. The deep blue sky disapproves the claim of south wind and said that south wind came succeeding it. यानी कि जो यहाँ पे डीप ब्लू स्काई है वो साउथ विंड का जो आर्गूमेंट है उसको डिसअप्रूव कर रहा है, उसको मानने से इनकार कर रहा है, जिसमें ये बोल रहा है कि नहीं, साउथ विंड से पहले मैं यहाँ पे मौजूद था. ठीक है. यानी कि यहाँ पे जो डीप बिलो स्काई है वो ये बता रहा है कि साउथ विंड से पहले मैं यहाँ पे आ चुका था. Who is it cares? Chimed the crickets gay. Now you are here. Let's hope you will stay. So, in the last two lines of this stanza, the crickets in a happy, joyful mood. Chimed means stated in a ringing tune, that who cares or who bothers about who came first. यानी कि जो क्रिकेट्स गए हैं यहाँ पे ये बता रहा है इस स्टेंजा के लास्ट लाइंस में कि इसकी परवाह किसको है कि कौन पहले आया है कौन बाद में आया है. Actually, the crickets wanted to make others understand the significance of their presence and told them to wish to be there on the ground for forever. यानी कि जो क्रिकेट्स गए है वो यहाँ पे ये बता रहा है इन ए जॉयफुल
रिंगिंग ट्यून यानी कि बड़ी सुरीली आवाज़ में गाते हुए, रिंगिंग ट्यून में, इन सब एलिमेंट्स को ये बता रहा है कि आपकी जो प्रेजेंस है, आप सारे एलिमेंट्स की जो प्रेजेंस यहाँ पे है वो हर एक की अहमियत बराबर है, हर एक की अहमियत यहाँ पे इस स्प्रिंग में बराबर है। तो हम चाहते हैं आप सब यहाँ पे रहें फॉर एवर थ्रू आउट द ईयर, यानी कि पूरे साल तक आप यहाँ पे रहें, और हर एलिमेंट की सिग्निफिकेंस को बराबर मान रहा है। ठीक है, यानी कि हर एलिमेंट जो यहाँ पे इस पोएम में हमने पढ़ा उसकी अहमियत बराबर है इस स्प्रिंग में। ये किसका मानना है? किरकेट्सगे का। So dear students, depending upon the season, we all know that nature changes. The crickets here drew the attention of all the creatures towards it with the help of staying all together throughout the year. यानी कि यहाँ पे सारे एलिमेंट्स का जो अटेंशन है वो क्रिकेट्स गे जो है अपनी तरफ खींच रहा है। जैसे उस ये बता रहा है कि हम सब की अहमियत जो है वो यहाँ पे यकसां है, बराबर है, और हमें यहाँ पे हम उम्मीद करनी चाहिए कि हम सारे मिलजुल कर यहाँ पे इस स्प्रिंग में, इस सीज़न में रहें थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल तक। ठीक है, एंड इन स्टेंजा नंबर 4, whispered the sun, look, the winter is past. What does it matter who is first or last? Now in the fourth stanza, the sun whispers. Whispers का मतलब होता है, whispered का मतलब होता है दबी आवाज में बोलना। ठीक है, that the winter is past. Winter is past means winter चला गया है, विंटर चला गया है। कौन बता रहा है? यहाँ पे सन बता रहा है विंटर इज पास्ट, एंड इट डजेंट रियली मैटर हु केम फर्स्ट और हु केम लास्ट। यानी कि सन इन सबको बता रहा है कि विंटर तो चला गया, अब इसकी यहाँ पे अहमियत नहीं है, ये चीज़ यहाँ पे मैटर नहीं करती कि पहले कौन आया है, बाद में कौन आया है। There should not be a quarrel between everyone claiming who came first. यानी कि सन इन सब एलिमेंट्स को यहाँ पे ये बता रहा है कि यहाँ पे इस बात पे झगड़ा नहीं होना चाहिए आपस में कि पहले ये कौन आया है, पहले मैं आया हूँ या पहले कौन आया है। हर एक एलिमेंट ये बोल रहा है कि पहले मैं आया हूँ, लिहाजा इस बात पे आपस में कोई झगड़ा नहीं होना चाहिए। Sky, brooks and flowers and birds that sing all help to make up the beautiful spring. The truth is that all the elements of nature which refers to, यानी कि जो तमाम एलिमेंट्स हैं यहाँ पे नेचर के जो तमाम एलिमेंट्स यहाँ पे दिए गए हैं इस पोएम में, जो यहाँ पे दिए गए हैं क्या क्या हैं? स्काई, ब्रूक्स एंड फ्लावर्स एंड बर्ड्स एट्सेट्रा ऑल टुगेदर मेक अप द ब्यूटीफुल सीजन ऑफ स्प्रिंग। ये सब इकट्ठे मिलजुल के इस सीजन को, इस स्प्रिंग को ब्यूटीफुल बना रहे हैं। एंड दैट मैटर्स द मोस्ट। ये किसका कहना है? सन का। क्या कहता है सन? एक बार फिर सुन लिए। सन यहाँ पे जो सन का आर्गूमेंट है वो यही है, the truth is that all the elements of nature which refers to the sky, brooks, flowers and birds etc. all together make up the beautiful season of spring and that matters the most। यानी कि यहाँ पे सन का मानना है कि सारे जो एलिमेंट्स यहाँ पे हैं ये सब इस स्प्रिंग को ब्यूटीफुल बना रहे हैं और यही सबसे ज़्यादा अच्छी बात इसमें है। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट्स ये थी हमारी पोएम, इसको हमने कंप्लीट किया। एंड इन आवर नेक्स्ट लेक्चर वी विल गो थ्रू द क्वेश्चंस ऑफ दिस पोएम। बट बिफोर क्लोजिंग आई एम गोइंग टू प्रोवाइड यू होम असाइनमेंट, एंड द होम असाइनमेंट इज दैट
you have to find out the rhyme scheme of this poem, and then you can send a photograph on my personal WhatsApp number. So, dear students, see you again in my next lecture. Until then, take care of yourself.